अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। लास्ट वीडियो के अंदर मैंने 150 से 200 किलो दाना रेडी किया था। तो इस मादी का भी शौक है माशाल्लाह से। तो इसने वीडियो वगैरह नहीं बनाने देनी, मैं इसे साइड पे बंद कर लूँ फिर आपसे बात करता हूँ जी। हमारा जो दाना रेडी हुआ है ये 25 से 30 हज़ार की रेंज तक हमारा दाना रेडी हुआ है। तो घर में मैं खुद इसलिए बनाता हूँ क्योंकि आदमी को पता होता है कि हम जो चीज़ें डाल रहे हैं कि दाना किस तरह का रेडी होगा। मैं घर में इसलिए दाना खुद रेडी करता हूँ क्योंकि खुद आइडिया हो जाता है कि भाई दाना किस तरह का बनेगा। तो आदमी को पता होता है हमने क्या कुछ डाला है इस दाने के अंदर। तो आपने मेरे परिंदे देखे ही होंगे माशाल्लाह से। आप इतने बड़े कद के और किस तरह के होते हैं, आपने परिंदे मेरे देखे ही हुए हैं। और इस तरह के दाना डालेंगे तो फिर इसी तरह के परिंदे माशाल्लाह से तैयार होते हैं।